हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सुरजीत सिंह। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे डस्टर 110 गाड़ी के बारे में। तो ये गाड़ी आई थी मेरे पास। इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी, गाड़ी में बिल्कुल भी पिकअप नहीं थी और गाड़ी में चेक इंजन की लाइट आई हुई थी, आप देख सकते हो। और गाड़ी जो है बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रही थी। तो ये गाड़ी हमारे पास आई। देखिए, इसमें जिसके डैशबोर्ड में चेक इंजन की लाइट आई हुई है। तो इस गाड़ी को हमने चेक किया और डायग्नोज किया। तो यहाँ पर देखिए, इसमें चेक इंजन की लाइट आई हुई है। तो इसको हमने स्कैन किया सबसे पहले कि इसमें जो फॉल्ट आ रहा है किस चीज़ का आ रहा है, वो चेक कर लेते हैं। तो इसमें हमने जो है हमारा जो स्कैन टूल है वो लगाया और चेक किया कि इसमें जो चेक इंजन लाइट आ रही है वो किस चीज़ की लाइट है। तो ये हमारा स्कैनर है वॉश का। तो इससे हम डायग्नोज करेंगे इसका जो फॉल्ट आ रहा है किस चीज़ का है। तो यहाँ पर हमने इसको स्कैनर को अटैच किया और यहाँ पर आप देखिए, इसमें P0203 का कोड आ रहा था। 3 नंबर इंजेक्टर है जो सर्किट का, ओपन सर्किट का आ रहा था उसका। तो यहाँ पे जो उसका 3 नंबर सिलेंडर है इंजेक्टर, वो काम नहीं कर रहा था। इसको हमने डिलीट किया तो यहाँ पे फिर भी कन्फर्म होके आ रहा था। देखिए, यहाँ पे हम इरेज करते हैं, इसको डिलीट करते हैं। तो उसके बाद भी ये कोड है बार बार आ रहा था। ये कोड जो है डिलीट नहीं हो रहा था। तो आप देख सकते हो, इसमें जो कोड है वो फॉल्ट आ रहा था, वो दोबारा फिर आ रहा था कन्फर्म में और पेंडिंग में। तो उसके बाद देखिए, यहाँ से हम 3 नंबर इंजेक्टर वो खोलेंगे। टाइमिंग से 2 नंबर होएगा और दूसरी साइड से 3 नंबर होएगा। अगर स्कैनर में 3 नंबर दिखा रहा है तो हम टाइमिंग से 2 नंबर का खोलेंगे। तो यहाँ देखिए, इसका इंजेक्टर का हमने कपलर खोला तो इस गाड़ी में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था, यानी इसका इंजेक्टर जो ये ख़राब इंजेक्टर है। तो इसको हम खोलेंगे इंजेक्टर को और चेक करेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों, इसके बाद हमने इंजेक्टर खोला तो इसका इंजेक्टर में ख़राब था। ये इंजेक्टर जो इसका था, उसका सेंसर था वो शॉर्ट हो चुका था। तो ये इसका इंजेक्टर हमने निकाला। देखिए, तो इसमें हम अभी नया इंजेक्टर डालेंगे। हमने इसको मल्टीमीटर पे चेक किया, जो हमारे टेस्टर होते हैं उस पर चेक किया। इसको कैसे चेक करना है आपको वीडियो के एंड में लिंक मिल जाएगा। तो उसके बाद हमने यहाँ पे इसके नया इंजेक्टर लगाया। देखिए, ये नया इंजेक्टर है तो ये हमने गाड़ी में लगाया। उसके बाद तो देखिए, हमने यहाँ पे गाड़ी में लगा के इसकी फिटिंग वगैरह जो की प्रॉपर। उसके बाद हमने गाड़ी स्टार्ट की और उसके बाद हमने इसको स्कैनिंग किया। और उसके बाद जो इसके पुराने कोड हैं उसको हम इरेज करेंगे, डिलीट करेंगे। पुराने कोड हैं जो इसको डिलीट कर देते हैं। और उसके बाद हमने देखिए यहाँ पे इसको इरेज किया, डिलीट किया और बाद में इसमें कोई भी फॉल्ट नहीं आ रहा था। तो यहाँ पे देखिए नो फॉल्ट कोड आ रहा है अभी इसमें कोई भी फॉल्ट नहीं है। उसके बाद हमने गाड़ी को स्टार्ट किया तो गाड़ी की जो चेक इंजन की लाइट है वो भी चली गई और गाड़ी की पिकअप वगैरह जो मिसिंग थी बिल्कुल ख़त्म हो गई। पिकअप गाड़ी की बिल्कुल ओके होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।